ଖିଦର ଚକା ଆଖିରେ କାଳିଆ ଦେଖି ତୋର ଚକା ଆଖି ମନ ମୋର ଗଲା ଲାଖିରେ କାଳିଆ ମନ ମୋର ଗଲା ଲାଖି ମାଗିବା ଆଗରୁ ସବୁ ତ ଦେଇଛ ମୁଁ ନିଜକୁ ଦେଲି ବିକିରେ କାଳିଆ ମୁଁ ନିଜକୁ ଦେଲି ବିକି ଜୟ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଜୟ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଜୟ ଜୟ ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥ ପରମ ମଙ୍ଗଳମୟ ପରମ ପାବନ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ କ୍ଷେତ୍ରରୁ ପରମ ମଙ୍ଗଳମୟ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଦର୍ଶନ ସହିତ ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟରେ ପତିତ ପାବନ ନାରାୟଣଙ୍କ ଦର୍ଶନ ଏବଂ ପତିତ ପାବନ ବାନା ନୀଳଚକ୍ରଙ୍କ ଦର୍ଶନ ଏଠି ଠାକୁର ବସିଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ନାମ ପତିତ ପାବନ ବିଶ୍ୱ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡରେ ଯେତେ ଠାକୁର ଅଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ ଭକ୍ତବତ୍ସଳ କିନ୍ତୁ ଆମ ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁ ଭକ୍ତବତ୍ସଳଙ୍କ ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ତାଙ୍କର ନାମ ମଧ୍ୟ ପତିତ ପାବନ ତେଣୁ ପତିତାନଂ ପାବନେଭ୍ୟ ପତିତମାନଙ୍କ ଉଦ୍ଧାର ପାଇଁ ଏ ଠାକୁର ବସିଛନ୍ତି ବିଶ୍ୱ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡରେ ଯେତେ ଠାକୁର ଗମ୍ଭୀରା ଭିତରେ ଦେଉଳ ଭିତରେ ଗର୍ଭଗୃହ ଭିତରେ ଇଏ ଠାକୁର ଗର୍ଭଗୃହ ଭିତରେ ବସିଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ମନ ଭକ୍ତମାନଙ୍କୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଏମିତି ବିକଳ ହେଲା ଆକୁଳିତ ହେଲା ମହାପ୍ରଭୁ ଆଉ ମନ୍ଦିର ଭିତରେ ରହିପାରିଲି ନାହିଁ କହିଲେ ସବୁ ଭକ୍ତ କ'ଣ ମୋର ମନ୍ଦିର ଭିତରକୁ ଆସିପାରୁଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ ତ ଅଧିକୃତ ଅଧିକାର ନୁହନ୍ତି ଅନୁପ୍ରବେଶକାରୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପତିତ ପାବନ ରୂପରେ ପ୍ରଭୁ ଦ୍ୱାର ମୁହଁରେ ବସିଛନ୍ତି ଆହା ଆଉ ଭକ୍ତମାନେ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଏ ରୂପକୁ ଦେଖି କୁହନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ମାଗିବା ଆଗରୁ ସବୁ ତ ଦେଇଛ ମୁଁ ନିଜକୁ ଦେଲି ବିକି ଆଉ କ'ଣ ଆପଣଙ୍କଠୁ ନେବି ଆଉ କ'ଣ ମାଗିବି ଆପଣ ମାଗିବା ଆଗରୁ ସବୁ ତ ଦେଇଛନ୍ତି ହେ ଅନ୍ତର୍ଯ୍ୟାମୀ ତେଣୁ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଦର୍ଶନ ଆପଣମାନେ କରୁଛନ୍ତି ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟ ସନ୍ଧ୍ୟା ଦର୍ଶନ ପତାକା ଲାଗି ଦୃଶ୍ୟକୁ ଦେଖି ପରମଶାସ୍ତ୍ର ଭାଗବତ ମଧ୍ୟ ଶ୍ରବଣ କରୁଥିଲେ ଆପଣମାନେ ଏବଂ ଯେଉଁ ଅଷ୍ଟାଦଶ ପୁରାଣ ରହିଛି ଇଏ ଅଷ୍ଟାଦଶ ପୁରାଣର ସାର କ'ଣ ଅଷ୍ଟାଦଶ ପୁରାଣ ଭିତରୁ ଅଠରଟା ପୁରାଣ ଏବଂ ଅଠରଟା ଉପପୁରାଣ ବ୍ୟାସଦେବ ରଚନା କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଅଷ୍ଟାଦଶ ପୁରାଣରୁ ସବୁଠାରୁ ବୃହତ ବା ଅଧିକ ଶ୍ଳୋକ ଥିବା ବଡ଼ ପୁରାଣ ହେଉଛି କ'ଣ ନା ସ୍କନ୍ଦ ପୁରାଣ ଏବଂ ସବୁଠାରୁ ଛୋଟ ପୁରାଣ କ'ଣ ନା ମାର୍କଣ୍ଡେୟ ପୁରାଣ ଇଏ ବଡ଼ ଏବଂ ଇଏ ଛୋଟ ସ୍କନ୍ଦ ପୁରାଣ ହେଉଛନ୍ତି ବୃହତ ବଡ଼ ପୁରାଣ ମାର୍କଣ୍ଡେୟ ପୁରାଣ ହେଉଛନ୍ତି ଛୋଟ ପୁରାଣ କିନ୍ତୁ ଇଏ ଅଷ୍ଟାଦଶ ପୁରାଣ ଭିତରୁ ଶ୍ରେଷ୍ଠ କିଏ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ହେଉଛନ୍ତି ଶ୍ରୀମଦ ଭାଗବତ ମହାପୁରାଣ ପରମ ଶାସ୍ତ୍ର ଭାଗବତ ଅଭ୍ୟାସ କରୁଥିବ ନିତ୍ୟ ପୁରାଣ ଭିତରେ ଭାଗବତ ହେଉଛି ଭାଗବତ ଯେ ବଶିଷ୍ଠ ଭାଗବତ ହେଉଛନ୍ତି ବଡ଼ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ଭାଗବତଙ୍କର ସ୍ଥାନ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ତେଣୁ ସେଇ ପତାକା ଲାଗିର ଅପୂର୍ବ ଦୃଶ୍ୟକୁ ଦେଖିଲେ ପରମଶାସ୍ତ୍ର ଭାଗବତକୁ ଶ୍ରବଣ କଲେ ଆଉ ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟରେ ସନ୍ଧ୍ୟା ଦର୍ଶନର ଆନନ୍ଦ ଭକ୍ତମାନେ ଦର୍ଶନ କରି ଫେରିକରି ଆସୁଛନ୍ତି ଆଉ କେହି କେହି ଦର୍ଶନ ପାଇଁ ପ୍ରବେଶ କରୁଛନ୍ତି ବଡ଼ଦାଣ୍ଡରେ ମଧ୍ୟ ଭାରି ଭିଡ଼ ବଡ଼ଦାଣ୍ଡ ତୋର ଭାରି ଗହଳ ଚହଳ ଭକ୍ତମାନେ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିବା ପାଇଁ ଆସିଛନ୍ତି କ୍ଷେତ୍ରକୁ ଶେଷ ରଜ ମଧ୍ୟ ଆଜି ଏବଂ ଏଇ ମାସର ଆଜ୍ଞା 22 ତାରିଖ ଆଜି 16 ତାରିଖ ହୋଇଗଲା ଏଇ ମାସର 22 ତାରିଖ ଭୋର 4ଟାରୁ ପବିତ୍ର ସ୍ନାନ ପୂର୍ଣ୍ଣିମାର ସିଧା ପ୍ରସାରଣର ଦର୍ଶନ କରିବା ବିନା ବିଜ୍ଞାପନ ବିରତିରେ କେବଳ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଟିଭିରେ ଏବଂ ଆଉ ମାତ୍ର 22 ଦିନର ଅପେକ୍ଷା ଏଇ ମାସର 22 ତାରିଖ ସ୍ନାନ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଆଉ ମାତ୍ର 22 ଦିନର ଅପେକ୍ଷା ଅପୂର୍ବ ସଂଯୋଗ ଆଜି ପଡ଼ିଛି ଆଜ୍ଞା ଆଉ 22 ଦିନ ପରେ ଏଥର ରଥଯାତ୍ରା ଦେଖିବା ବିନା ବିଜ୍ଞାପନ ବିରତିରେ କେବଳ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଟିଭିରେ ଏବଂ ଘରେ ବସି ନିଜ ଟିଭି ପରଦାରେ ପୁରୀରୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ମହାପ୍ରଭୁ ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଲାଇଭ୍ ଦର୍ଶନ କରି ନିଜର ଦିନକୁ ମଙ୍ଗଳମୟ କରନ୍ତୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ବର୍ଷ ସାରା ହେଉଥିବା ସମସ୍ତ ଦିବ୍ୟ ଲୀଳାର ସିଧା ପ୍ରସାରଣ ଦେଖନ୍ତୁ କେବଳ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଟିଭିରେ ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟର ଦର୍ଶନ ଅପୂର୍ବ ଦର୍ଶନ ଆହା ଇଏ ରୂପକୁ ଦେଖି ଘରେ ବସିଥିବା ମୋର ବାପା ମାଆ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ ମଧ୍ୟ ପୁରୀ ପୁରୀ ବାସନା ହେଲାଣି ଘର କର୍ପୂର ଚନ୍ଦନ ଅଗୁରୁର ମହମହ ବାସନା ହେଲାଣି ଘର ଆଜ୍ଞା ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଭାବରେ ଯିଏ ହଜିଯାଏ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଭାବରେ ଯିଏ ବୁଡ଼ିଯାଏ ସେ କିଛି ଜାଣିପାରନ୍ତି ନାହିଁ ଆଉ
सते जेपरी आम घर आज पूरी पलटि जा तेणु महाप्रभु दर्शन कर भक्त मैंने आनंद जो सुंदर रूप महाप्रभुंर बड़ बड़ चकाखी बलियार भुज देखी आनंद विभोर हुए मन मोहर भक्त दर्शन करुंट देखुंट कौन महाप्रभु रूप को आई रूप भितर कौन लक्ष्य कौटी ना चकाखी बड़ बड़ चकाखी भक्त मन मन प्रभु ये आखि दीटा आपणकर एत सुंदर ये आखि दीटा सुंदर आखिरे श्याम सुंदर दुईट सुंदर आखिरे चर्म आखि जत चर्म चक्षु जत मिसी जाए ये संसार जिते एक दुख थाए तो क्लेश थाए आज्ञा सब से प्रभु नहीं जाती आखिरे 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 प्रभु सब बुझी दिंती सी तो सर्वांतर जामी समस्त अंतर भितर सी अच्छा सब जानुं महाप्रभुंर से रूप को भक्त देखी आनंदित आउ अनेक माला पुष्प माला को प्रभु धारण करंडामाल क्या आई धंडामालू धंडा तुलसी की टी पाइबापी भक्त मध्य हाथ पत था धंडा तुलसी की टी दिंतु से धंडा तुलसी की किसी पाई था नहीं था आड़दाण्ड देखिले महाप्रभुंर आखि है बड़ आखि बड़ क्षेत्र बड़ देउ एवं महाप्रभुंर जो माल परिधान कर श्रीअंगे बड़ बड़ धंडामा लंबी अच्छी पाद तल शंख चक्र गदा पद्म करे तुम्भर बड़ बड़ धंडामा हृदय धंडामा पड़ी से धंडामा को भक्त सबु देखुं प्रभु कौन परिधान करी कि सुंदर कि बेश कमनीय रूप आउ महाप्रभुंर दर्शन करी अरुण स्तंभ को सर्वप्रथमे आज्ञा कि स्पर्श आ बड़दाण्डर भिड़ आप देखिपुंट बड़दाण्ड तोर भारी गहल महाप्रभु को दर्शन करने खूब कम समय भितर निश्चित भाव में आम तो आलती दर्शन करवा किंतु जो आलती आप दर्शन करूँ एवं कहीं कहीं घरे मध्य ठाकुर को आलती करी था आलती किपर करी आलती करिवार विधान आलती करिवार विधि कौन ये संपर्क निश्चित भाव जानवा किंतु आलती करिवार कौन गोटे विधान अच्छी प्रत्येक कर्मर विधान अच्छी विधि अनुसार जदि आम कर्म न करवा तेबे से कर्मर फल आमक उपयुक्त उचित फल आमक प्राप्त होबना आम समस्ते पूजा करुचे अर्चना करुचे मंदिर जाऊचे दियो देवता धर्म कार्य करुचे किंतु विधि आवश्यक रही विधि परम आवश्यक रही शास्त्रीय विधि शास्त्रीय मान्यता या न मानिक आम सेवा करवा पूजा करवा अर्चना करवा ये सब निष्फल मनमुखी जदि करवा आम आम मन इच्छा करवा तेज निष्फल होता है सेमती आलती करार विधान रही भक्त मान देखुना प्रवेश करुं दुई हाथ उपरक अवस्था कौन जय जय जगन्नाथ हरि हरि बोल जय जय जगन्नाथ हाथ जोड़ी दौंती भिड़ भितर अरुणस्तंभ चकड़ार व सिंहद्वार सम्मुखर से भूमि आउ दृश्यमान होना इत भिड़ लगि रही बलियार भुज को दर्शन करने बलियार भुज को दर्शन कर महाबाहू का आगे बाहू जी तोली दौंती हे महाप्रभु हे महाबाहू आपण ही रक्षा करें आपण ही रक्षा करेंगे आ संसार किए रखा बाला अच्छी जितेबले जहाँ को कहीं न रखिए प्रभु आपण ताकू रखिए तेणु महाप्रभुंर हस हस मुख जो मुखर अमृत झरुची से मुख को दर्शन करी भक्त आज भावर सहित तो दर्शन करने जाती महाप्रसादर बोझे महाप्रसाद आसूँ देखते प्रणाम कर दिंतु प्रभुं दर्शन सहित तो महाप्रसादर दर्शन आउ हस हस मुख देखु कालिया सामंत हस हस मुख चंद झरु अच्छी मकरंद से अमृत पाई भक्त हेबे उधार हे महाप्रभु ये हस हस मुख चंदरु झरुची मणिमा आपणकर से मकरंद झरुची आउ से अमृत को पाई भक्त माने उद्धार हो जीवे भक्त जिते दुखरे थिले आपणकर हस हस मुख को टे चाहीदे भक्त भक्त तार सब समस्त दुख पासरी जाए हे महाप्रभु
नीला नवाघाना सुंदरा बदाना श्रीमुखा माधुरी अति शोभा सिरे शिखी पिछ मालती बकुल झिंकारी मधुपकुल प्रभा नील नवघन सुंदर बदन श्रीमुख माधुरी अति शोभा ये मुख को राधाराणी चाहिए रही था गोपी मैंने चाहिए रही था महाप्रभु आपण जो मर्यादा पुरुषोत्तम रूप से त्रेता युगर लीला करुले मर्कट मैंने से ही मुख को चाहिए रही था समस्ते एवं महाप्रभु ये मुख को देखिकी जे केवल तर पार्षद मैने आकर्षित हमें ता नुह राक्षस मैंने आकर्षित हो जाती प्रभु से रूप को देखिकी जिते प्रसंग देखिए आपण राक्षस मैने जिते बड़े जाकि वर्णना कर दूषण धरी सूर्पनखा पर्यंत रावण आगे वर्णना करिए एमती अवस्था कला ना नील नवघन नील मेघ श्याम रूप आउ जड़े जड़े कला जड़े जड़े श्याम आउ जड़े गोरा राम लक्ष्मण तेणु प्रभुंर रूप को जे केवल पार्षद मैंने प्रशंसा कर नुह राक्षस मैनेज मुखर प्रभुंर से रूपर वर्णना करते सुंदर रूप श्याम सुंदर आउ दर्शन करने देखु कि भिड़ आउ जगह ना सिंहद्वार आज सिंहद्वार बक्षर लक्ष लक्ष भक्त मान प्रभुंर दर्शन करने भिड़ लगी आउ खूब कम समय भितर महाप्रभुंर आलतीर दर्शन करवा सुंदर भाव भक्त मैंने दर्शन प्रवेश करड़देवे बसी छ बड़ ठाकुर जगन्नाथ नाम तुम केड़े मधुर महाप्रभु आपण बड़देवल भितर प्रवेश कला बेलू दुई हाथ को आम ऊपर को टेकी दौ कहीं प्रभु ना आम कि सर्वकर्ता होती आपण आम हाथ को टेकिकी ये समर्पण कलु आपण शरण को गलु हरि हरि बोल जय जय जगन्नाथ नाद रे प्रकंपित सिंह द्वार सकल भक्त आज से महाप्रभु को चाह पतित पावन नारायण रूप को चाह प्रवेश करुछंती हे करुणा सागर हे दीनबंधु आपण बिना कारण रे कृपा करती बिना कारण रे दया करती आउ जेते बेले आसी थिले ये क्षेत्र को प्रभुंकर दर्शन करिवा पाई प्रतीक्षा करथिले धाड़ी रे थिले आउ सिंहद्वार जेते बेले आसी पहुंची जाइछंती आज समस्त आनंदित महाप्रभु एत समय छुड़ा हलुँ आपण को देखापी प्रभु भक्त सबुले प्रतीक्षा करे जो प्रभुंर दर्शन पाई ब्रह्मा शंकर धाड़ी ढड़ा होता इंद्रादि सकल देवता धाड़ी ढड़ा हम आमे छार मनुष्य से किए तेणु गरुड़स्तंभ पचर आप देखिए ब्रह्मा शंकर हाथ को जोड़ी प्रभु को चाहिए रही इंद्रादि सकल देवता से जगमोहन समस्त चित्र रही तेणु सकल देवता प्रभु पाखे हाथ जोड़ी ढड़ा होती जो देवता आम छार मनुष्य से किए से भाव दिन अकिंचन नम्र ये भाव नहीं प्रभु पाखक जी जा प्रभु कोई नहीं नामांकर जगन्नाथ तेणु देखते कुनी कुनी छोट छोट पाने कांध उपर बस पड़ जो मैंने धरिकी आसीचर बापा माँ अभिभावक कांध उपर बस आंधे बसिकी शिशुटीए सतेजेपी पचारूँ बापा ये किए ना ये होती ठाकुर ना ये कौ ठाकुर ना ये जगन्नाथ शिशुर से जो तोतला वचन जेहेतु स्पष्ट उच्चारण न हुए शिशु मुखरे सी जगन्नाथ ता पाटी न हो पछे कि जगन्नाथ जहा कहू कि प्रभु मध्य ता भाव को मध्य स्वीकार करूँ एवं कहा जाए शिशु भितर परमात्मा रूप शिशु मुखर जहाँ बाहर ता सत्य होता है कारण शिशु भितर कौन सी विकार न थाए काम क्रोध मद लोभ मोह आश्चर्य ये सब विकार न थाए तेणु शिशु को भगवान रूप स्वरूप कहुए समस्त प्रभु दर्शन पाई आज एकाकार महाप्रभु समस्त को देखिकी सुंदर भाव हसुंट भक्त मान आनंद सहित कहते महाप्रभु ये जो सुंदर रूप आपण किए से रूप आपण को दे शंख चक्र गदा पद्म बदन दिशी शोभा भक्त कह हे महाप्रभु आपणकर ये जो बदन कि सुंदर दिशुची श्री पैरमाल श्री अधरमाल नाकचूड़ा झुंपा अलका केते प्रकार
अलंकार महाप्रभु धारण करिछंती जे पतित पावन नारायण अलका महाप्रभु रात्र बड़ सिंहार वेशरे से अलंकार पुष्प अलंकार को धारण करती स्वतंत्र भाव अनेक प्रकार पुष्प अलंकार रही पतित पावन नारायण श्रृंगार भिन्न एवं रूप को महाप्रभु देखी भक्त कहे बदन दिशही शोभा आहा केड़े मन लोभा तेणु महा हे महाप्रभु खंडुआ पाट साढ़ी कुसुम हार ये पाट वस्त्र को परिधान करिछंदि आपण आउ ता उपरे जो कुसुम हार पुष्पर हार पुष्प हास प्रदागर हो विष्णु सहस्र नाम रे प्रभुंकर गोटे नाम से दीन बंधु दीन दयालु महा भगवान दर्शन कर देखुना सिंहद्वार आ जगह ना सिंहद्वार सोरीषटे पकेवाई आज जगह ना अनेक हाथ अनेक भक्त मान केवल टी देखापी आ देखीदेलापर सते जमी हृदय टांगुरी जा महाप्रभु रूप को देखिकी सांगे सांगे हाथ उठी जा मुखर जय जय जगन्नाथ शब्द उच्चारण होटे कथा आज्ञा लक्ष्य करतु मोर बापा माँ भाई भौणी मान बेतवाड़ी धरिकी देखु दुई जाऊली बेत से आउ से बेतवाड़ी जहा देहरे बाजी जाए आम जिते पाप करिछु आज्ञा कहा जाए विश्वास अच्छी जे पाप छाड़ी जाए पाप गुड़िक सबू बाजमते पातक जाए छाड़ी ये बेत माड़ जी खाई पाप गुड़िक सब धोई हो जाती छाड़ी जाती स्वतः पलांती आ रुहती ना सिंह द्वार भिड़ा भिड़ी बाजू अच्छी बेतवाड़ी ठेली दे जीवा माड़ी धक्का बाजिले कह तेणु सिंह द्वार सते जेपरी आज भिड़ा भिड़ी कौन पाई ना प्रभु दर्शन ब्रह्म दर्शन परम ब्रह्मंकर दर्शन करिवे सही लालसा मन भितर सही आशा केवल प्रभुंकर दर्शन आउ केते बेले प्रभु आपण दर्शन देवे पतित पाप अनेक समय प्रतीक्षा करिछंती भक्त प्रभु दर्शन प्रभुंकर दर्शन करिवे किंतु से धैर्य जेते बेले पतित पावन नारायण को देखि दउछंती टिके प्रभु सेठी शांत कर दौंती भक्तर मन को कारण ये समय हो धैर्य धरिकी अल्प टिके सते जेपर किए शोषे अच्छी आउ अल्प टिके मुंदे जल किए देदेला भली पतित पावन नारायण रूप को देखी आहा मो प्रभु एमती बसी थे रत्न सिंहासन प्रभु आपण तो सर्वत्र अच्छा सब स्थान अच्छा तथापि आपणकर रूप को आपणकर से साकार रूप को देखापी आम धाई आसीचु हे महाप्रभु तेणु पतित पावन रूप को देख भक्त खुशीर सहित आनंदर सहित तन्मय हो प्रभु दर्शन करने सिंहद्वार मार्ग दे जा बेतवाड़ी जिते बड़े बाजी बाजी जा भक्त मस्तक भक्त आपे आपे देखे दौंती मथा को सखी नव घन कालीदन किशोभागो सखी नव घन कालीदन आउ जड़े भक्त तो भक्त तो अनेक कथा कहते कि जड़े माँ टीए कौन कहूँ लो सखी देख देख महाप्रभु को दर्शन कर नवघन कालियादन किशोभा दिशुची अनागो ये सुंदर रूप ये कि शोभा प्रभुंकर कि शोभा ये रूप को देखीदे पथर जो तरली जाए आवती रही केमी से ही पर आज जड़े सखी पचारूची ये किए ये क्यों दियो ना ये होंगे से ही परा वृंदावन धेनु चरा नंदर नंदन कान्हागो वृंदावन जे द्वापर जुगरे धेनुमान चराउ थे वृंदावने द्रुमलते गवांगनेशु सी होंगे से ही ये राम होती कृष्ण होती मीन कच्छपादि बराह मीन ठार धरी बौद्ध पर्यंत सब यही निजे लीला कर महाप्रभु कल्की अवतार महाप्रभु निजे ने निजे ही कल्की आसवे ब्लच्छ मान संहार करेंगे तेणु भक्त प्रभुंकर रूप को देखी प्रभुंकर स्वरूप को देखी आज धन्य हो देखु जी जो ढाई से मानने ये भिड़ धीरे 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 गोटे गोटे पाद आगक बढ़ुच संपूर्ण रूप से जेहेतु जगह ना आवाप अनेक भक्त पलि आसी दर्शन करने
तेणु धीरे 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 आगु को बढ़ुचंती। ये जगन्नाथ महाप्रभु दर्शन रे हूँ एक स्वतंत्र शैली आप देखिए विश्व जिते बा भारत भूखंड चारिधाम देवता अच्छा समस्त को दर्शन करिवार शैली बा दर्शन को जीवार गोटे स्वतंत्र विधि जगन्नाथ महाप्रभु को दर्शन करवा जीवार ये गोटे स्वतंत्र विधि तेणु ये साक्षात पूर्ण परम ब्रह्म ये चारिद्वार खोली महाप्रभु भक्त मान मोर भक्त आसवे मत देखिए मत दर्शन करेंगे से ही भाव में पूजा पंडा सामंत महाभाग आसी सन्निधि उपस्थित हेले आ खूब कम समय भितर आम आलती दर्शन करवा संध्या आलतीर दर्शन वर्तमान पतित पावन नारायण जो अवशिष्ट माल रही थाए भक्त कारण कर्पूर लगी पर आल लग पार ना तेणु भक्त मान पछरे जो माल देते से ही माल को वर्तमान परिधान लगी करे पतित पावन नारायण को आल लगी पर धवल सुवासित सुगंधित श्री कर्पूर को चूर्ण कर महाप्रभु श्रीमुखर लगी करेंगे आउ कर्पूर लगी परे परे आमे माने आज्ञा संध्या आलती दर्शन सौभाग्य को प्राप्त हवा देखंत कि सुंदर भाव रे माळ गोटे परे गोटे तुलसी माळ जिते माळ रही सब माळ मान आणिकरी महाप्रभुंकर सुंदर भाव रे ये सजेबे श्रृंगार करिवे माळ मान लंबी थाई पाद तळ जाए रही बासनारे चहटई प्रभु तुम्ब अंग मान महाप्रभु माल मान लंबी आई बाट देकर से मार्ग देकर जो भक्त मैंने जाऊँगी भक्त कहे महाप्रभु कारण भक्त मान मुखर शुणवे कि आम सिंह द्वार भितर प्रवेश कला मात्रे आम नासिकार कर्पूर कर्पूर चंदन अगरु महमह बासना से मैंने आघ्राण कर कारण महाप्रभु से जो माल परिधान कर्पूर चंदन अगुरु कस्तूरी एवं मालर मध्य सुगंध नाना प्रकार सुगंधित पुष्प को जेहेतु महाप्रभु धारण करष्पर मालागुड़िक कौन है ना माला मान लंबी थाई कौठा पर्यंत लंबी पुणी माल पाद तल जाए रही पाद तल जाए पड़ी माल से सुगंधित दिव्य माल आल जिते बड़े प्रभु परिधान कर भक्त जितेबले से ही मार्ग दे कि जाउछंती भक्त कहूँ कौन गोटे बासना है बासनारे चहटई प्रभु श्रीमुख रूप को देखेदे मात्रे महाप्रभु आपण जो माल पुष्प परिधान कर दिव्य बासना दिव्य सुगंध भक्त से सुगंध को आघ्राण कर अंतकरण शुद्ध हो जाऊ भक्त मान भीतर शुद्ध हो जाऊ बाहर महिला भीतर महिला आज्ञा बाहर महिला आमर केमिति धोई हो जाए ना आम तीर्थ पवित्र तीर्थर स्नान कले बाहर महिला धोई हो जाए ये भीतर महिला केमिति धोई हो जीव ना साधु संत वैष्णव दर्शन एवं दिव्य सुगंध मुद मंगलमय संत समाज जो जगजंगमती रथराज तेणु आज से दिव्य सुगंध को प्राप्त हो सुवासित महाप्रभुंकर देखंतु माळ लागी सरीची वर्तमान कर्पूर को चूर्ण करुछंती पूजा पंडा सामंत महाभाग कर्पूर कारण कर्पूर चूर्ण हेले ही महाप्रभुंकर श्रीमुखरे से कर्पूर प्रलेप बा कर्पूर लागी करिवे भक्त से ही मार्ग दे गला बेले आहे महाप्रभु बासनारे चहटई प्रभु तुम अंगमान आपणकर श्री अंगमान चहटुची प्रभु बासनारे आ से बासना प्रभु एत आकर्षित दिव्य से सुगंध से जगह छाड़कर जावाक इच्छा ना देखिए आज्ञा प्रभु पाख दे जीवे प्रभु पाखापाखी टी जी आप सौभाग्य मिले आउ दिव्य सुगंध आपण को से जगह छाड़कर आसवाक इच्छा हेनी एत दिव्य सुगंध महाप्रभुंर कारण बासना प्रिय होती जगन्नाथ संसार में जिते भल फूल अच्छी जिते फूल अच्छी सबुतक बासना फूल जगन्नाथ नहीं जाइए राजाधि राजराजेश्वर देवाधि देवराज भल पिंधे तेणु बड़ ठाकुर सी मालिक आज्ञा बड़ घर बड़ गुमर कथा तेणु जगन्नाथ होती बड़ लोक आर बड़ पण ना आज्ञा भल पिंधे जी भल पिंधे सी बड़ लोक नुह
जी भल खाए सी बड़ लोक नुह महाप्रभु भल पिंधती एवं भल पिंधिवा को मध्य दियंती खाइक खुएवा जानी तेणु सी हूं बड़ लोक जगन्नाथ हूँ बड़ लोक कर्पूर लगे हूँ महाप्रभु को टी फांका आज्ञा सिंहद्वार ना सिंहद्वार एत मात्र भिड़ भक्त मैने से भिड़ भितर थिले जेहेतु मन भितर प्रभु अच्छा प्रभु थिले प्रभु पतित पावन नारायण को दर्शन करुले तथापि से भिड़र कष्ट आज जना पड़ न था कारण आखिर लक्ष्य थाए महाप्रभु चका चका आखि को महाप्रभु से आखि को भक्त चाहक रही था कौ आखि ना बड़ बड़ आखि बड़ बड़ आखि बड़ बड़ चका आखि बलियार भुज देखी आनंदे विभोर हुए मोहर मन बड़ बड़ चका आखि बलियार भुज प्रलंबित भुज कौन पाई मो भक्त पाई मो भक्त को मु आलिंगन करी तेणु चारिवर्णे चौवर्ग देवाकू समर्थ भक्त पाई तो महाप्रभु लीला करुछंती आउ खूब कम समय भितर आज्ञा आरती रे दर्शन करवा तो आरती रे विधान ए संपर्क तो निश्चित भाव श्रवण करवा पताका लागी देखुथले भागवत को श्रवण करुथले एवं महाप्रभु को दर्शन करी कथा भितर आमे थिले प्रभु कर्पूर लागी हेले दर्शन कले आउ से कर्पूर लागी परे परे पूजापन्ना सामंत महाभाग अगुरु पात्रटी को आनी महाप्रभु को अगुरु मध्य लागी कले कारण अगुरु मध्य एक सुवासित आमे जेमती अतर इत्यादि आम भाषा सेंट बोली कहूचे तेणु गंध तुक आम व्यवहार करुचे कौन पाई ना बासना किंतु ये अगुरु हूँ आज्ञा दिव्य गंध एवं से दिव्य गंध महाप्रभु सेवार लगी थाए ओले तलूक आज्ञा पूजापंडा सामंत महाभाग खूब कम समय भितर आलती दर्शन करवा संध्या आलती दर्शन पतित पावन नारायण मन को आज्ञा एकाग्र चित्तर स्थिर करदे मन को धीर करदे मन आउ कड़े जाना प्रभु चरण को जबुड़ी धो ता चरण तले सुंदर भाव रही जा रे मन तेनाली कड़े जावा आज्ञा भावपूर्ण भजन को श्रवण करी आलती दर्शन करवा देखी मंगल आलती करूथिवी तब स्तुति हे महाप्रभु भक्त मैंने आज आपणकर आलती दर्शन करेंगे आपणकर स्तुति करेंगे आउ कहीं विलंब करवा से संगीतमय परेश संगीतर मूर्छन महाप्रभुंर आलती दर्शन करवा कंठदान कर महाप्रभु भजन सेविका प्रणम्य गायिका श्रीमती नमिता अग्रवाल भावपूर्ण कंठ जय जय जगन्नाथ जय जय जगन्नाथ जय जय श्री जगन्नाथ
Thank you.
ମଧ୍ୟରେ ଗଣିବ ମଣିମା ହେ ମୋତେ ନୀତି ଢାଳୁଥିବି ଭାବେ ଆଲଟ ଚାମର ଢାଳୁଥିବି ଭାବେ ଆଲଟ ଚାମର ଗାଇ ତୁମ ଗୁଣ ଗୀତି ମହୋଦଧିତିରେ ଶ୍ରୀନୀଳ ଶୈଳେ ବିରାଜିତ ଦାରୁ ବ୍ରହ୍ମ ଏ ପୁଣ୍ୟ ଧାମରେ ଜୟ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଜୟ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଜୟ ଜୟ ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥ କି ସୁନ୍ଦର ଆଳତୀ ଆଜି ଭଳି ଦିନ ରଜର ଆଜି ଶେଷ ରଜ ଏବଂ ରବିବାର ଭକ୍ତମାନଙ୍କର ଭିଡ଼ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର କି ସୁନ୍ଦର ଦର୍ଶନ ସହିତ ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟର ଶ୍ୟାମସୁନ୍ଦରଙ୍କର ସୁନ୍ଦର ଆଳତୀର ଦର୍ଶନ କଲେ ଏବଂ ଆଳତୀ ପରେ ପରେ ଯେହେତୁ ଆଜ୍ଞା ଗରମ ଦିନ ଆମକୁ ଆଜ୍ଞା ଗରମ ହେଉଛି ଉତ୍ତାପ ଆମେ ସହ୍ୟ କରିପାରୁନି ସିଏ ତ ମହାପ୍ରଭୁ ନିଜେ ଏଠି ଶ୍ରୀ ସହ ମାନୁଷ ଲୀଳୟା ପୁରୁଷୋତ୍ତମାକ୍ଷମ ସୁମହତ କ୍ଷେତ୍ରଂ ପରମ ପାବନ ୟତ୍ରାସ୍ତେ ଦାରବ ତନୁଃ ଶ୍ରୀ ସହ ମାନୁଷ ଲୀଳୟା ତେଣୁ ମହାପ୍ରଭୁ ମଧ୍ୟ ଆଲଟ ଚାମର ପୂଜାପଣ୍ଡା ସାମନ୍ତ ମହାଭାଗ ଲାଗି କରୁଥିଲେ ଆଲଟ ଲାଗି କରୁଥିଲେ ଚାମର ମଧ୍ୟ ସେବା କରୁଥିଲେ ଏବଂ ଦୀପ ଜଳୁଛନ୍ତି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଦୀପ ସତେ ଯେପରି ଅଗ୍ନିଦେବ ଚାହିଁକିରି ରହିଛନ୍ତି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଏବଂ ମହାପ୍ରଭୁ ଭକ୍ତମାନଙ୍କୁ ଯେମିତି ଅପଲକ ନେତ୍ରରେ ଚାହିଁଛନ୍ତି ଭକ୍ତ ମଧ୍ୟ ଇଏ ରୂପକୁ ଦେଖିଲେ ଆଉ ପଲକ ପକେଇ ପାରେନି କାରଣ ଭକ୍ତ ଭ୍ରମରେ ପଡ଼ିଯାଏ ଭକ୍ତ ଭାବନା ଭିତରେ ହଜିଯାଏ ଯେ ମହାପ୍ରଭୁ ଆପଣ ପଲକ ନ ପକେଇ ଏତେ ସମୟ କେମିତି ଚାହିଁକିରି ରହିପାରୁଛନ୍ତି ତେଣୁ ସେ ଜଗତର ନାୟକ ନୀଳାଚଳ ନାୟକ ଦିନ ଅକିଞ୍ଚନ ସୁଖଦାୟକ ଭଗବାନଙ୍କର ଦର୍ଶନ ଆଳତୀର ଦର୍ଶନ କଲେ କିନ୍ତୁ ଆଳତୀର ବିଧାନ କ'ଣ ଭଗବାନ ଗୀତାରେ କହୁଛନ୍ତି ଅର୍ଜୁନଙ୍କୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ କର୍ମର ବିଧି ଅଛି କାରଣ ଯଦି ବିଧି ମୁତାବକ ନ କରିବା ଆମେ କର୍ମ ଘରେ ଆମେ ଆଳତୀ କରୁଛେ ମନ୍ଦିରରେ ଆମେ ଦେଖିଲେ ଆଳତୀ ସେ ଆଳତୀର ବିଧାନ କ'ଣ ଆମେ ଆଳତୀ ଦର୍ଶନ କଲେ କିନ୍ତୁ ଘରେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଆଳତୀ କରିବା ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟରେ ଆମ ଘର ଦିଅଙ୍କୁ ଘର ଠାକୁରଙ୍କୁ ଆମେ କେମିତି ଆଳତୀ କରିବା ଆଳତୀ କରିବାର ବିଧାନ କ'ଣ ତେଣୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ କର୍ମର ବିଧି ଭଗବାନ କହୁଛନ୍ତି ୟୋ ଶାସ୍ତ୍ର ବିଧି ମୁଶ୍ଚୁରୀଜ୍ୟ ବର୍ତ୍ତତେ କାମ କାରକ ଯିଏ ଶାସ୍ତ୍ରବିଧିକୁ ନ ମାନିକିରି ମନମୁଖୀ କାର୍ଯ୍ୟ କରେ ଭଗବାନ ଅର୍ଜୁନଙ୍କୁ କହୁଛନ୍ତି ହେ ଅର୍ଜୁନ ଅର୍ଜୁନ ପଚାରିଲେ ପ୍ରଭୁ ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ ନା ନ ସିଦ୍ଧି ମବାପ୍ନୋତି ନ ସୁଖଂ ନ ପରାମ ଗତିମ୍ ନା ତାକୁ ସିଦ୍ଧି ପ୍ରାପ୍ତ ହୁଏ ନା ତାକୁ ସୁଖ ପ୍ରାପ୍ତ ହୁଏ ନା ତାକୁ ପରମ ଗତି ପ୍ରାପ୍ତ ହୁଏ ତାହେଲେ ଅର୍ଜୁନ ପଚାରିଲେ ତାହେଲେ ପ୍ରଭୁ କ'ଣ କେମିତି କରିବା ଦରକାର ନା ତସ୍ମାତ୍ ଶାସ୍ତ୍ରଂ ପ୍ରମାଣନ୍ତେ କାର୍ଯ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟ ବ୍ୟବସ୍ଥିତ ଶାସ୍ତ୍ର ଯାହା ନିର୍ଦ୍ଦେଶ କରିଛନ୍ତି ଶାସ୍ତ୍ର ଅନୁସାରେ ଶାସ୍ତ୍ର ବିଧିରେ ସମସ୍ତ କର୍ମ କରିବା ଦରକାର ଆପଣ କହିବେ ଶାସ୍ତ୍ରକୁ କ'ଣ ମାନିବା ନିହାତି ଦରକାର ଆଜ୍ଞା ହଁ ଏ ଶାସ୍ତ୍ର ହେଉଛି ସ୍ୱୟଂ ଭଗବାନଙ୍କର ବାଣୀ ଶାସ୍ତ୍ରରେ ଯାହା ଉଲ୍ଲେଖ ରହିଛି ସବୁ ଭଗବାନଙ୍କର ହିଁ ବାକ୍ୟ ସେ ନିଜେ କହୁଛନ୍ତି ଶ୍ରୁତି ହିଁ ସ୍ମୃତି ହିଁ ମମେବ ଆଜ୍ଞା ଶ୍ରୁତି ସ୍ମୃତି ଏସବୁ ମୋର ଆଜ୍ଞା ଆଉ ଏ ଆଜ୍ଞାକୁ ଯେଉଁମାନେ କ'ଣ କରନ୍ତି ନା ଉଲ୍ଲଂଘନ କରନ୍ତି ଯସ୍ତ୍ୟାଂ ମୂଲଂଘ୍ୟ ବର୍ତ୍ତତେ ତାପରେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କୁ ଯିଏ ନ ମାନେ ପ୍ରଭୁ କ'ଣ ତ କ'ଣ ହୁଏ ଫଳ ନା ଆଜ୍ଞା ଛେଦି ମମ ଦ୍ରୋହୀ ଯିଏ ଆଜ୍ଞାକୁ ଉଲ୍ଲଂଘନ କରେ ସେ ଆଉ କାହାର ଶତ୍ରୁ ହଉ କି ନ ହଉ ଆଜ୍ଞା ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଆଗ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଶତ୍ରୁ ହେଇଯାଏ ଭଗବାନ କହୁଛନ୍ତି ସେ ମୋର ଶତ୍ରୁ ଆଗ ହେଇଯାଏ ଆଜ୍ଞାକୁ ଯିଏ ଶାସ୍ତ୍ରର ବଚନକୁ ଯିଏ ନ ମାନେ ଆଜ୍ଞା ଛେଦି ମମ ଦ୍ରୋହୀ ପୁଣି ଭଗବାନ କେଡ଼ ବଡ଼ କଥା କହିଦେଲେ ଆମେ ବେଳେବେଳେ ମନରେ ଆମର ଭାବନା ପଳେଇ ଆସେ ଯେ ଆମେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଭକ୍ତ ଆମେ ଯାହା କଲେ ଚଳିବ ତାହା ବି ଆଜ୍ଞା ଭୁଲ ଆମେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଭକ୍ତି କରୁଛେ ଆମେ ଯାହା କରିପାରିବା ଇଏ ବି ଗୋଟେ ଆଜ୍ଞା ଭୁଲ ଧାରଣା ଆମର ନା କାହିଁକି ଭଗବାନ କହୁଛନ୍ତି ଆଜ୍ଞା ଛେଦି ମମ ଦ୍ରୋହୀ ମଦ ଭକ୍ତ ଅପିନ ବୈଷ୍ଣବ ସେ ମୋର ଭକ୍ତ ହେଇଥାଉ କି ବୈଷ୍ଣବ ହେଇଥାଉ ଶାସ୍ତ୍ରର ବଚନକୁ ଯଦି ନ ମାନିଛି ସେ ମୋର ଶତ୍ରୁ ଆଜ୍ଞା ଛେଦି ମମ ଦ୍ରୋହୀ ତେଣୁ ଭଗବାନ ଯାହା କହିଛନ୍ତି ଶାସ୍ତ୍ରରେ ଏସବୁ ଯାହା ଶାସ୍ତ୍ରରେ ଉଲ୍ଲେଖ ରହିଛି ଏସବୁ ଭଗବାନଙ୍କର ବଚନ ଏସବୁ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ବାଣୀ ତେଣୁ ୟାକୁ ମାନିବା ଦରକାର ସେହିପରି ବିଧି ରହିଛି କ'ଣ ନା ଆଳତୀ କରିବାର ବିଧି କିପରି ଆଳତୀ କରିବେ ସନ୍ଧ୍ୟା ହେଇଯିବ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ସାଧାରଣତଃ ମନ୍ଦିରମାନଙ୍କରେ ଭୋଗ ହୁଏ ପଞ୍ଚୋପଚାର କେଉଁଠି ଷୋଡ଼ଶୋପଚାର ଶେଷରେ ଆଳତୀ ଆଳତୀର ବିଧାନ ଶେଷରେ
एवं देखिए प्रत्येक देवतांकर मंदिर रे पूजार अयमारंभ आळती रु ही होइथाय। को आळती ना मंगल आळती। द्वार खोलिबो माने आगो आळती रु पूजा आरंभ एवं महाप्रभु शयन करिवे से आळती रे। पूजा आमर आरंभ होउची आळती रे, पूजा मध्य सरुची आळती रे। तेणु आळती रो गोटे केमती देखंतु केते स्वतंत्रता रहिची, महिमा रहिची शास्त्र रे। एवं आळती केमती केमती करिवा दरकार ना आपण आळती पई आज्ञा जहाँ शास्त्र विधान पंचवती किंबा सप्तवती मध्य नहीं पारे। जगन्नाथ मंदिर कथा छाड़ दिंतु ये आज्ञा जहाँ आउ विश्व ब्रह्मांड में कौटी ना ये कर्पूरा आलती पिष्ठकवर्ती आलती वर्तिका बलिता आलती एकौशीवती आलती अनेक आलती रही विधान एवं तीनोटी पांचटी सातटी ये विधान आलती होता है। आलती कर विधि कौन ना सर्वप्रथमे देवतांकर पूजा परे परे पूजा परे परे तो आळती होइथाय जहाँ को धूप आळती बोली कह जाए। एवं सेहिपरि जेतेबेले संध्या हो जाए संध्या समय आपण आळती किपरि करिवे ना भगवानंकर आळती करिबा निमन्त आपण देखिबे गोटिए स्थान रे छिडा हेकरि ही आळती करा जाए। आळती कलाबेले जो देवतांकर आपण आळती करुछंती गोटे स्थान में ड़ा होकर आलती करेंगे आपण हाथ आलती स्वतंत्र भाव में आलती दानी की धरिकी आप घूरवे बा अर्पण करुवे कि आपणकर पाद हलना आलती जो करुवे हाँ आउ कौ अन्यत्र देवता अच्छा आपको जाकि आलती करें कि जो आप जो देवता आलती करती कला बेले पाद आप स्थिर होकर गोटे स्थान में ड़ा होकर ही आलती करार विधान ये शास्त्र उल्लेख रही। आलती करिबा समय रे भगवान जेहेतु आप आलती करुंट नईकिरी मान टे मस्तक को नुआईकि आलती करेंगे नम्र भाव रे कारण सेवा आप करुंट सेवा करिबा समय रे आलती करिबा समय रे मन भितर ये भावना रहिबा दरकार जे हे महाप्रभु आपणकर दासानुदास प्रभु हे बलियार भुज आम हूँ मु दासानुदास प्रभु मु गोटे धूलीटे हवाक सरी नुह आपण मत कृपा कर आपण मते दया करी एड़े बड़ कृपा करिछंती किंतु प्रभु मु आपणकर धूलीचिए मध्य बड़दाण्डर धूलीचिए हवा को सरी नुह आहे महाप्रभु सीति पाई तो भक्त माने कहि दियंती कौन कहंती महाप्रभु मो मन मंदिरे आस महाप्रभु खाली अछि सिंहासन खाली अछि सिंहासन ओ मन मंदिर रे प्रभु आपण आसिक बसंत तेणु भगवान आलती करवा समय रे टिके नईकि आलती करवा एवं आलती करार विधि कौन केमी आलती करेंगे ना आप घीवती आलती ने जो दीप बसई थे से दीपर आलती करें आलती अलग करेंगे तीन दीप हो पंचदीप हो सप्तीप हो कौटि कौटि दस दीपर व्यवहार कराएं आजिकल एकाधिक शताधिक शहे आठ बती के कौन नूतन युग युग आसुची इतिहास पुराणाभ्यां वेद शास्त्र विधिं विना केवला अहितुकिर भक्ति ही उत्पातायस कल्प्यते शास्त्रीय मार्ग को छाड़ी मनमुखी भक्ति मध्य चलानी तथापि शास्त्र जे मानी सी भगवान गीतार कहते न ससिद्धि मवाप्नोति न सुखम न पराम गति तेना आनंदर सहित भक्त मध्य दर्शन करुंट आज्ञा टी फांका है ना सिंहद्वार टी फांका महाप्रभुंकर भक्त माने कहीं कहीं प्रस्थान करुछंती माने बाहर के आसुचंती मध्य प्रवेश करुछंती देखिवे दंडवत प्रणाम करी संध्या समय रे सिंह द्वाररु पतित पावन नारायण को मध्य कहीं कहीं उठुचंती तलु आपण देखिपारे देखते भक्त माने दंडवत प्रणाम करती माने दंड पर पड़ जाती प्रभु आगे तो आलती दर्शन करुले आज्ञा तो आलतीर विधि केमिति ना आपण घरे भगवान विष्णुंकर धरंतु आपण आळती करुछंती जहाँ स्कंद पुराण रे उल्लेख रही केमिति आळती करिवे कोठु आळती कोठु आरंभ करिवे ना स्कंद पुराण रे कहुछंती आळती आगो टिके पादरे चारि थर पादरु आरंभ आदौ पादौ आरंभ रे पाद एवं कर्पूर आळती बती आळती ये मध्य अलग अलग कर्पूर आळती कला बेले कर्पूर आळती की बुलेबेनि स्थिर करिकिर केवल मुखरे देखेबे बाम आखिरे टिके देखेबे डाहाण पटा आखिरे टिके देखेबे मस्तक टिके देखेइ देबे कर्पूर आळती केवल स्थिर होइकिर देखा जाए कर बती आळती की जेमती बुलांती
कर्पूर आरती की बुलांती ना कहीं कहा जाए कर्पूर आरती टे होची भगवान आरसी माने दर्पण सदृश देखा जाए कर्पूर आरती किंतु बती आरती बुला जाए पादरे चारिथर आदौ पादौ कराभ्यं हृदि शिरा शिपुना दर्शयेन पादमूलम आरतीर विधान कौन ना आग पादरे आदौ पादौ पादरे चारिथर तापरे तापरे नाभिरे आज्ञा दुई थर मन रखंतु आरती केमती करिवे पादरे चारि नाभिरे चरण रे चारिथर करि सारिबा परे दुई थर नाभिरे नाभिमंडल नाभि पद्मरे नमः पंकज नाभाय आउ आउ गोटिए थर कोठी ना मुखमंडल रे गोटिए थर केते थर होला चारि पाद नाभि दुई छ मुख एक सात संपूर्ण सात थर आलती हेला ये सरीजिबा परे आउ सात थर भगवानंकर समस्त अंग माने सर्वांगरे आउ सात थर संपूर्ण केही केही गोटिए थर मध्य देखै दियंती आठ थर किंतु स्कंद पुराण रे ये सात बाद आउ सात सर्वांग माने पादरे चारि नाभिरे दुई मुखरे एक ये सात सरीजिबा परे आउ सात थर आपण बुलेइबे सर्वांगरे तो सात सात चौदह थर आज्ञा आलती काहीकि ना चतुर्दश ब्रह्मांडर जे नायक चौदह भुवन पाटणा ए सर्वत हरि रचना चौदह ब्रह्मांड रे जो भगवानंकर सत्ता जो प्रभु अछंती तांको पाखरे चतुर्दश ब्रह्मांड नायकंक पाखरे आमर स्तुति आमर गुहारी आमर प्रार्थना पहुँचिबो सेति निमन्ते चौदह थर आरती रे विधान करा जाइछि शास्त्र रे एवं आरती करिवार नियम कौन आरती गोटिए स्थान रे छिड़ा हेकरी करिवे आरती करिवा बेले टिके नहि जीवा भगवानंकर चरण रे चारि नाभिरे दुई मुखरे गोटिए थर अन्य अंग मानकर सात थर इपरी आलती करिवार विधान रही आलती पूर्वर टिके निज गुरु को स्मरण करिवे जहाँ को आपण गुरु मानुथिबे जहाँ को ठारु दीक्षा नहीं थे गुरु को अवश्य स्मरण करिवे तेणु आरती सुंदर भाव में भगवान भक्तिर सहित करिवा दर्शन करुथिले महाप्रभुंकर एवं आलती समय रे जदि किछि आपण मंत्र जाणि नाहंती तबे प्रभुंकर नाम को उच्चारण करी आरती करिवे यदि किछि जणा नहीं प्रभु तब नाम आपणंक नाम छोड़ा मु कोन कोन जानिछे हे महाप्रभु मु किछि जानिनी नमंत्रम नो यंत्रं आज्ञा देखंतु जते जे पूजा करंतु शेषरे कोन कहउछंती प्रभु को मंत्रहीनम क्रियाहीनं एते मंत्र पढ़िकिरी एते स्तुति करिकिरी तापर भी काहेकि कह जाउछि शेषरे मंत्र जानिनी क्रिया जानिनी प्रभु भक्तिहीनम जनार्दन प्रभु भक्ति मध्य मुहीन मो भितर भक्ति मध्य नाही आहे महाप्रभु तेणु भाभी थिली देवी भक्तिर चंदन मुत भक्ति रे दीन श्रद्धार कुसुम के उठु पाइबी सरधा मोर सपन मोहृद मंदिरे आस महाप्रभु खाली अछि सिंहासन केऊ दर बजे देवी मु तुमकु सबु त तुमरी दान आमे कौन तांकु दवा सबु तो तांकरी दान तेणु आरती जेमिति करिबा जेपरी करिबा आज्ञा मूल होउछि भक्ति समर्पण यही भाव आरती करिबा आज्ञा समय त आसी उपस्थित अकिंचन समयर दास आज्ञा से प्रभु को प्रणाम करी प्रभु चरणारविंद जुगल रे मन को थोई दे अकिंचन वाणी को विराम दबा एवं आसतु आज्ञा आम मैने भावर भजन को श्रवण करवा महाप्रभुंकर भजन सेविका प्रणम्य गायिका श्रीमती नमिता गुरुवाल माँ भावपूर्ण कंठरु अकिंचन वाणी को विराम दूची जय जय जगन्नाथ जय जय श्री जगन्नाथ।